cryptocurrency crash. Cryptocurrency is plunging with $1 trillion worth of virtual currencies wiped out. The total market cap of the crypto sector, $3 trillion US dollars to around $1.5 trillion. Second largest crypto exchange, FTX, it filed for bankruptcy just today. Sam Bankman-Fried has been arrested in the Bahamas on multiple charges of fraud related to his crypto exchange, FTX. Real people losing a lot of money. How going back to crypto investing is not for me anymore. I've lost trust. I was trying to cope with the fact that I might have completely lost all of that crypto. And I've lost over 50% of my remaining life savings. One of those who made the terrible mistake of losing my life savings on crypto. What is going on? बिटकॉइन की वजह से क्रिप्टो की शुरुआत हुई एंड 2021 वो साल बना जब क्रिप्टो मेनस्ट्रीम मीडिया में आया. It is the hottest currency in the world. Bitcoin's value has skyrocketed. The chart looks like the left-hand side of an Eiffel Tower. Bitcoin's value reached $11,000, $12,000, $15,000, $17,000, $9,000. It's making a lot of people rich. 10 years ago, it didn't even exist. I have to say that I'm feeling a little bit of FOMO here. क्रिप्टो बहुत फैसिनेटिंग था पूरी दुनिया के लिए एंड 2021 वो साल था जब हर कोई क्रिप्टो में इन्वेस्ट करना चाहता था या तो क्रिप्टो बाय करना चाहता था एंड चाहे वो सेलिब्रिटीज हो. Deep dived into crypto and NFTs. Bitcoin. Who's heard of Bitcoin? Dude, look at us. They look like they could be friends. They're buddies. Of people who maxed all their credit cards and bought Bitcoin at 15,000. Social media influencers. How mean a crypto millionaire? To become a millionaire in crypto. How to become a millionaire. Video, I want to help you become the next crypto millionaire. News. Quite a day hitting fresh highs. Now what? Bitcoin nearing 35,000 again. Bitcoin is rising in. Bitcoin nearing the $35,000 mark again. The cryptocurrency popped. हर कोई क्रिप्टो को रिकमेंड कर रहा था. Random लोग मिलियनेयर बन रहे थे. In 2011, I bought Bitcoin at $2.52. And so technically, this Lamborghini only cost me about $115. 2021 में क्रिप्टो एक ऐसे मैजिकली बॉक्स की तरह उभरा लोगों के लिए जो उन्हें अमीर बना सकता है वो भी बहुत जल्दी. एंड फिर आया वो दिन जिसका सबको इंतजार था, 10 नवंबर 2021. जब बिटकॉइन ने अपना ऑल टाइम हाई टच किया जो था $69,000. हर कोई सेलिब्रेट कर रहा था बिटकॉइन की सक्सेस को. बिटकॉइन इज गोइंग अप फॉर एवरीवन. लोगों को ये नहीं पता था कि पार्टी बस ओवर होने वाली है. 24 फरवरी 2022. रशिया. सडनली हर चीज जो ऊपर जा रही थी वो नीचे आने लगती. वॉर एक ऐसी सिचुएशन होती है जिसमें हर चीज अफेक्ट होती है एंड उसने क्रिप्टो को भी अफेक्ट किया. एंड ठीक इसके 2 महीने बाद मई 2022 को क्रिप्टो कंपनी कोलैप्स हुई. फाइल फॉर बैंकरप्सी. मेजर क्रिप्टो कंपनीज विल फेल. डिड अ मेजर क्रिप्टो लेंडर गो फाइलिंग फॉर बैंकरप्सी. टेरा यूएसडी एंड लूना कोलैप्सिंग दिस वीक. वी आर टॉकिंग $55 billion ऑफ पेपर वेल्थ वाइप्ड आउट. द थ्री एरोज कैपिटल इज वन ऑफ द मोस्ट कंट्रोवर्शियल नेम्स कोलैप्स्ड जो द नाउ बैंकरप्ट हेज फंड वाज बोरोइंग billions from crypto lenders. Crypto lender Celsius has filed for bankruptcy, freezing customer accounts and leaving them in the dark about when or if they would get their money back. It's a Voyager Digital, which filed for Chapter 11 bankruptcy protection last week. BlockFi filing for Chapter 11 bankruptcy protection had more than 100,000 creditors. BitGo, the crypto custodial company hired by FTX after it filed for bankruptcy. इसकी वजह से क्रिप्टो और नीचे आती है. जो किसी को नहीं लगा था वो होने लगा था. क्रिप्टो वर्क गिरना स्टार्ट हो गया. ईयर एंड तक आते आते इन्वेस्टर लॉस्ट $450 billion एंड बहुत सारी क्रिप्टो कंपनीज गायब हो जाती एंड इन्वेस्टर बहुत सारा पैसा लॉस कर देते हैं. फिर आया नवंबर 2022. FTX दुनिया की सबसे बड़ी क्रिप्टो एक्सचेंज बैंकरप्सी के लिए फाइल करती. सेकंड लार्जेस्ट क्रिप्टो एक्सचेंज FTX इट फाइल्ड फॉर बैंकरप्सी जस्ट टुडे. सैम बैंकमैन-फ्रीड हैज बीन अरेस्टेड इन द बहामास ऑन मल्टीपल चार्जेस ऑफ फ्रॉड रिलेटेड टू हिज क्रिप्टो एक्सचेंज FTX. एंड दुनिया भर के क्रिप्टो इन्वेस्टर को हिलाकर रख देती है. एंड इसके साथ ही क्रिप्टो अपना लोवेस्ट टच करती है. बस एक साल में क्रिप्टो $2 trillion का मार्केट कैप लॉस कर देती है. सारी दुनिया को लग रहा है कि क्रिप्टो का अंत है, बट मुझे लगता है ये तो कहानी की बस शुरुआत है.
2022 के बाद क्रिप्टो की कहानी बहुत अलग हो गई, क्योंकि अब दुनिया भर की कंट्रीज भी क्रिप्टो में इंटरेस्ट ले रही। Crypto regulation in the US is at a critical juncture. All around the world, countries are taking an interest in cryptocurrency. कुछ कंट्रीज एक्सेप्ट कर रही थी। So being the first country adopting Bitcoin as a legal tender is El Salvador. Last September, it became the first country to make Bitcoin legal tender. और कुछ कंट्रीज क्रिप्टो को रिजेक्ट कर रही थी। Allow it to grow. Please mark my words. The next financial crisis will come from private cryptocurrencies. क्रिप्टो को ना पसंद करने का कंट्रीज के पास बहुत सारे रीजंस थे, और उनका सबसे बड़ा डर था फाइनेंशियल इनस्टेबिलिटी, क्योंकि लोग क्रिप्टो को मोड ऑफ पेमेंट की तरह यूज करने की कोशिश कर रहे थे, जो कि कंट्रीज को बिल्कुल पसंद नहीं था। इमेजिन करो, आप कोई भी एक ट्रांजैक्शन या पेमेंट करते हो, वो सारी ट्रांजैक्शन बैंक से होकर उस रिसीवर तक जाती है। आपका नेम, आपका अमाउंट, अकाउंट नंबर, उसका नेम, अमाउंट, अकाउंट नंबर, बैंक सब कुछ रिकॉर्ड करता है, क्योंकि उनके थ्रू ही वो जा रही है, और उस पे चार्जेस भी लगते हैं। बैंक को सब पता होता है, सारी डिटेल्स उन्हें पता होती है। बट क्रिप्टो में हमें बैंक की कोई जरूरत ही नहीं है ट्रांजैक्शन और पेमेंट करने के लिए, क्योंकि वहां पे ट्रांजैक्शंस प्राइवेट नेटवर्क ऑफ कंप्यूटर के थ्रू जाती है, और कोई भी थर्ड पार्टी इन्वॉल्व नहीं होती। हर कोई डिटेल्स के नाम पर आपकी बस एक ट्रांजैक्शन आईडी ही जानता है। डेटा लीक नहीं होता है, एनोनिमस ही रहता है, और किसी को नहीं पता होता है कि आपने किसको सेंड किया है अमाउंट। तो ये एक मेजर डिफरेंस है क्रिप्टो ट्रांजैक्शंस में और बैंक ट्रांजैक्शंस में। इसी वजह से लोग ज्यादातर क्रिप्टो को प्रेफर कर रहे हैं ट्रांजैक्शन करने के लिए, क्योंकि वो एनोनिमस है। अगर लोग ज्यादा से ज्यादा क्रिप्टो पे शिफ्ट होंगे तो बैंक एंड गवर्नमेंट अपना एब्सोल्यूट कंट्रोल खो देंगे लोगों के ऊपर से, क्योंकि क्रिप्टो तो एनोनिमस है, उसे कोई कंट्रोल नहीं कर सकता। इस चीज का सोल्यूशन निकालते हुए बैंक ने अपनी खुद की डिजिटल करेंसी लॉन्च करने का डिसाइड किया, जो कि सिमिलर थी क्रिप्टो करेंसी से, पर इसे कंट्रोल किया जा सकता था सेंट्रल बैंक के थ्रू, जिसका नाम उन्होंने दिया CBDC, सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी, जो कि एक डिजिटल करेंसी है जो कि इशू करता है आपके कंट्रीज का सेंट्रल बैंक। और इसमें एक दो देश नहीं थे, इसमें बहुत सारे देशों ने पार्टिसिपेट किया है। अभी तक 3 देशों ने इसे लॉन्च कर दिया है, 36 देशों ने इसे पायलट वर्जन पे अभी रखा हुआ है, जिसमें इंडिया भी आता है, 30 देशों ने इसे डेवलप कर दिया है, 44 देश इस पे रिसर्च कर रहे हैं, 17 देशों ने इसे इनएक्टिव कर दिया है, और 2 देशों ने इसे कैंसिल कर दिया है। तो CBDC को मास लेवल पे तैयार किया जा रहा है, ताकि ग्लोबली उसे एक्सेप्ट किया जाए। पहले लोग क्रिप्टो को पसंद करते थे एक न्यू चेंज की तरह, बट CBDC के आने के बाद कम्प्लीटली क्रिप्टो को सपोर्ट करने लगे। लोगों के पास सिर्फ एक सिंपल रीजन ही था, क्योंकि CBDC सेंट्रल बैंक के थ्रू कंट्रोल करी जाती है, क्रिप्टो कम्प्लीटली एनोनिमिटी प्रोवाइड करती है यूजर को। ये सारी चीजें हो ही रही थी कि 2023 आता है, और 2023 में क्रिप्टो स्टेबल होकर वापस से ऊपर जाना स्टार्ट करती है। धीरे धीरे बुल रन की स्टार्टिंग होती है, पर लोगों को ये नहीं पता था कि उनके लिए एक और शॉकिंग न्यूज उनका वेट कर रही है। 21 नवंबर 2023 दुनिया की सबसे बड़ी क्रिप्टो एक्सचेंज बाइनेंस के CEO शेंगपेंग जाओ रिजाइन करते हैं अपनी पोस्ट से। The world's largest crypto exchange CEO Changpeng Zhao is expected to plead guilty to violating criminal US anti-money laundering laws again. Justice Department has now prosecuted the CEOs of two of the world's largest cryptocurrency exchanges, Sam Bankman-Fried of FTX and now Changpeng CZ Zhao of Binance. और इस न्यूज के बाद क्रिप्टो बहुत ही अनप्रेडिक्टेबल हो जाती है। फ्यूचर में क्रिप्टो होगी या नहीं, ये कम्प्लीटली लोगों पे डिपेंड करता है कि वो CBDC को चुनेंगे या क्रिप्टो, वो एब्सोल्यूट कंट्रोल को चुनेंगे या एनोनिमिटी।